Praveen D Vlogger. काफ़ी अच्छे नज़ारे देखे होंगे। आई होप ये सारे नज़ारे आपको पसंद आए होंगे और शायद मेरी वाइफ के साथ साथ पानी की नॉइज़ ज़रूर आ रही होगी। तो मैं काफ़ी आगे तक गया तो दोस्तों मैं खेल रहा हूँ ट्राइपॉड माइक कुछ है नहीं, तो जैसे जैसे करके हमने जुगाड़ से ये सभी नज़ारे कैप्चर किए ये है। तो दोस्तों मैंने कहा था कुछ अलग बनाएंगे, कुछ बेस्ट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर भी एक छोटे स्मार्टफोन से या हमारी जर्नी तो चलने दो दोस्तों। और जो गेम काफ़ी लंबी है, इस जगह का नाम और लोकेशन शायद मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, बता नहीं सकता क्योंकि काफ़ी ही पहले से बहुत अच्छे डेंजर जोन के अंदर है। तो काफ़ी अच्छा रिव्यू है, नज़ारा है। और धीरे धीरे पानी कभी भी किसी भी वक्त बढ़ जाता है क्योंकि ये पहाड़ों का पानी का कोई भी भरोसा नहीं होता, कब ना जाने कब कैसे बढ़ जाए। तो हमारे इस चैनल पे हमारे चैनल पे काफ़ी दिनों के बाद वीडियोस आई हुई है, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। इस वीडियो के अंदर मैं ना टेक्स्ट व्यूज़ कुछ भी यूज़ नहीं करूँगा, बस ऐसे डाल दूँगा मेरे व्यूवर्स के भरोसे। तो हम वापस आ चुके हैं, काफ़ी अच्छा व्यू है, काफ़ी अच्छी जगह है। आप यहाँ आने के लिए कुछ टाइम वेट करना होगा और शायद इसके बाद ये जगह